और मेरे भाई लोग कैसे हैं आप लोग। अगर आप लोग भी बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन का वेट कर रहे हैं तो रियलमी बहुत ही जल्द लॉन्च करने जा रहा है Oppo Reno 14 Pro 5G, जिसमें आप लोगों को DSLR लेवल का कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। मेन सेंसर तो मिलता ही है कमाल का, लेकिन सेकेंडरी सेंसर भी टेलीस्कोप सेंसर देखने के लिए मिल जाता है, जिससे हम लोग DSLR लेवल की पोर्ट्रेट फोटो बहुत ही आराम से निकाल सकते हैं। ये अपन बाहर की कंट्री में लॉन्च कर दिया गया है, ये इंडिया में बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। आप लोगों को ज्यादा वेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास इसकी लॉन्च डेट एंड प्राइसिंग भी निकल के आ चुकी है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं डिजाइनिंग की। इस फोन के हमें साइड में मेटल फ्रेम देखने के लिए मिल जाती है एंड बैक में हमें ग्लास देखने के लिए मिल जाता है, जो कि देखने में बहुत ही प्रीमियम लगता है। एंड इसके साथ साथ आप लोगों को IP68 एंड IP69 की रेटिंग के साथ देखने के लिए मिल जाता है। ये फोन फुल्ली वाटरप्रूफ होने वाला है, आप लोग इसे पानी के अंदर कैसे भी यूज कर सकते हैं। एंड इस फोन में हमें डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने के लिए मिल जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं कैमरा की। इसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का होने वाला है एंड 50 मेगापिक्सल का ही अल्ट्रा वाइड होने वाला है। एंड तीसरा सेंसर हमें 50 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप सेंसर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि 120x जूम के साथ आता है। जिस प्राइस रेंज में फोन लॉन्च होने वाला है उस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन होने वाला है। एंड इसका सेल्फी सेंसर भी 50 MP का होने वाला है। तो चलिए बात करते हैं डिस्प्ले की। इसमें आप लोग देख सकते हैं बहुत ही पतले पतले बेजल से आप लोगों को मिलने वाले हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लगते हैं। इसमें आप लोगों को 6.83 इंचेस का 1.5 के 120Hz 12 डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल डिस्प्ले होने वाला है, बहुत ही छोटे छोटे बेजल के साथ, जो कि आप लोगों को एक प्रीमियम एक्सपीरियंस कराने वाला है। तो चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस की। तो इसमें हमें देखने के लिए मिल जाता है MediaTek का Dimensity 8450। इसका एंथोतू स्कोर आप लोग देख सकते हैं, जो कि 15 लाख के अराउंड आता है, जिससे आप लोग डिसेंट लेवल की गेमिंग कर सकते हैं। अगर आप लोग एक हैवी यूजर हैं, आप लोग हार्डकोर गेमिंग करते हैं, तो ये फोन आप लोगों के लिए नहीं है। इस प्राइस रेंज में आप लोगों को बहुत ही अच्छे से स्मार्टफोन देखने के लिए मिल जाते हैं। पर आप लोगों को एक कैमरा डिजाइन डिस्प्ले वाला फोन चाहिए तो आप लोग इस फोन के साथ जा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब टाटा एंड गुड बाय।